अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मेरा नाम है इरम और आप देख रहे हैं इरम्स कुकिंग कैनवस। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ कोई रेसिपी नहीं बल्कि एक बाकमाल रेमेडी शेयर करने लगी हूँ जो कि 100% इफेक्टिव है। अक्सर क्या होता है कि जब हमें खांसी नज़ला ज़ुकाम की शिकायत रहती है तो हम फ़ौरन से डॉक्टर के पास जाते हैं और तरह तरह की मेडिसिन ले आते हैं, लेकिन उससे भी हमें बाज़ औक़ात फ़र्क नहीं पड़ता। तो अगर आप चाहते हैं कि आपको इंस्टेंट गले का रिलीफ मिले, खांसी से रिलीफ मिले, तो इस तरीके का अदरक वाला कहवा एक बार जरूर बनाकर ट्राई करें। इंशाल्लाह मुझे पूरी उम्मीद है कि इसका 1 कप पीने से ही आपको काफी ज्यादा फर्क महसूस होगा। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज की अपनी कमाल की रेमेडी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खांसी के लिए जैसा कि आपको पता ही है कि अदरक काफी ज्यादा हेल्पफुल रहती है, तो हम इस कहवे को तैयार करने के लिए अदरक के अलावा बाकी के भी चंद इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल करेंगे जो कि तासीर में गर्म रहते हैं। तो इस तरीके से हम डिफरेंट इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल करते हुए बेहतरीन सी टी बनाकर रेडी करेंगे। तो तमाम इंग्रेडिएंट्स को मैंने इस तरीके से सेपरेटली निकाल लिया है, जिनमें मेरे पास एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का और 1 इंच का टुकड़ा अदरक का। अदरक को मैंने छील कर ऐड करना है। इसके अलावा 2 अदद लौंग और आखिर में इसके अंदर मैं ग्रीन टी शामिल कर लूंगी और ये तकरीबन हाफ टी स्पून के बराबर है। कहवा तैयार करने के लिए मैं एक सॉस पैन के अंदर ऐड कर रही हूँ 1.5 ग्लास के बराबर पानी, और पानी को हम मीडियम फ्लेम पे रखकर अच्छा सा गर्म कर लेंगे, यहाँ तक कि इसमें बबल्स बनना शुरू हो जाए। पानी को आपने इतना गर्म करना है कि इसके अंदर अच्छे खासे बबल्स बन जाएं। तो कुछ इस तरीके से जब बबल्स बन जाएंगे तो फिर हम एक ही बार इन तमाम इंग्रेडिएंट्स को पानी के अंदर शामिल कर लेंगे। इंग्रेडिएंट्स को ऐड कर लेने के बाद एक तो आपने इसके अंदर फौरन से चम्मच चला लेना है ताकि जितना भी अर्क वगैरह इन इंग्रेडिएंट्स में से निकला हो वो तमाम पानी के अंदर चला जाए। और दूसरा ये कि हमने इस पॉइंट पर फ्लेम को लो पर एडजस्ट कर लेने के बाद कहवे को पकने के लिए छोड़ देना है तकरीबन 5 से 7 मिनट तक। 5 से 7 मिनट के अंदर अंदर ही आप देखिएगा कि पानी का रंग चेंज हो चुका है। इसका मतलब ये है कि इंग्रेडिएंट्स में से तमाम अर्क और फ्लेवर पानी के अंदर मुकम्मल तौर पर निकल चुका है। आप चाहे तो मजीद फ्लेवर्स और खुशबू को इन्हांस करने के लिए 1 अदद हरी इलायची को भी शामिल कर सकते हैं। इस पॉइंट पर तकरीबन कहवे को पकते हुए 7 मिनट गुजर चुके थे, तो आप इसका कलर देख सकते हैं, बहुत ही जबरदस्त सा कलर डेवलप हो चुका है। तो अब मैं फ्लेम को ऑफ कर लेने के बाद इसे काउंटर टॉप पर ही छोड़ दूंगी। दूसरी जानिब अब हमने जिस कप के अंदर कहवे को सर्व करना है उसके अंदर मैं स्वीटनर के तौर पर हनी का इस्तेमाल कर रही हूँ, यानी कि इसके अंदर शहद चला जाएगा और ये तकरीबन 1 टीस्पून के बराबर है। याद रखिएगा कि जब भी आप खांसी के लिए या फिर नज़ला जुकाम के लिए कहवा तैयार कर रहे हो तो उसके अंदर कभी भी आपने चीनी का इस्तेमाल नहीं करना। बेहतर ये है कि आप शहद का ही इस्तेमाल करें। शहद शामिल कर लेने के बाद अब हमने जो लाजवाब सा कहवा बनाकर रेडी करके रखा हुआ था वो एक स्ट्रेनर का इस्तेमाल करते हुए इस कप के अंदर आप पोर कर लें। स्पेशली अदरक जो है वो खुराक को हजम करने में मददगार है। इसके इस्तेमाल से जिस्म जो है वो गर्म रहता है, सांस की नाली की सफाई होती है और इसके अलावा जिस्म से जितनी भी फालतू चर्बी है वो भी दूर हो जाती है, यानी कि ख़त्म हो जाती है और अल्टीमेटली पेट को साफ करने में भी काफ़ी ज़्यादा मददगार साबित होता है। खास कर अक्सर गले में दर्द हो जाती है और गले में सूजन रहती है, तो इन तमाम चीज़ों के रिलीफ के लिए ये कहवा बहुत ज़्यादा ज़रूरी और फ़ायदेमंद है। कहवा शामिल कर लेने के बाद अब हम इन दोनों इंग्रेडिएंट्स को एक चम्मच का इस्तेमाल करते हुए अच्छा सा मिक्स कर लेंगे, यहाँ तक कि शहद जो है वो इस कहवे के अंदर मुकम्मल तौर पे डिसॉल्व हो सके। तो यहाँ पे देखिए परफेक्ट सा कहवा बन के रेडी हो चुका है। तो अब आपने इसका इस्तेमाल कैसे करना है वो भी जान लीजिए। अगर सर्दियों का मौसम है तो रात को सोने से पहले आपने इसका 1 कप पी कर सोना है और गर्मियों के मौसम में हाफ कप इस कहवे का काफी रहेगा। कहवा पीने के बाद आपने फौरन से अपने आप को कवर करके सो जाना है और इसके अलावा आपने बाहर की हवा बिल्कुल भी नहीं लगने देनी। इस तरीके से जब आप अपने आप को कवर करके सोएंगे तो सुबह इंशाल्लाह अपने आप को आप बहुत हेल्दी और फिट महसूस करेंगे। अदरक के अलावा खांसी के लिए मुलेठी भी काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल साबित होती है, तो उसकी वीडियो मैं यहाँ एंड स्क्रीन पर लगा रही हूँ, तो आपने ये वीडियो भी एक बार ज़रूर देख लेनी है। इसके साथ साथ अगर आपको मेरी आज की ये रेमेडी पसंद आई हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, इसे शेयर करें, चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। मिलती हूँ अगली वीडियो में एक न्यू रेसिपी के साथ, तब तक फ़ी अमानिल्लाह।